हेलो फ्रेंड्स, 100% इलाज चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, ये चैनल आयुर्वेद के प्रशिक्षित लोगों द्वारा चलाया जा रहा है, इसलिए इस चैनल पर आपको मिलते हैं हर तकलीफ के 100% सफल इलाज। दोस्तों, सर्दी में होने वाली कई सारी बीमारियों के लिए लहसुन एक रामबाण औषधि है। आज के इस एपिसोड में आप लहसुन के कुछ ऐसे ही आसान लेकिन ज़बरदस्त घरेलू नुस्खे देखने वाले हैं जो सर्दियों में आपको बड़ी राहत देंगे। सर्दी आते ही खांसी हो जाया करती है। लहसुन के एक बहुत ही सरल नुस्खे से कैसी भी खांसी हो तुरंत ठीक हो जाती है। खांसी के लिए आधा चम्मच लहसुन का रस लेकर उसमें 4 चम्मच अनार का रस मिला लीजिए। ये खांसी का सिरप है। इसे दिन में 2 बार पीना चाहिए। इससे खांसी में तुरंत फायदा होता है और खांसी 1-2 दिन में ही ठीक हो जाती है। सर्दियों में दमा या अस्थमा की तकलीफ दूर करने के लिए 1 कप हल्का गर्म पानी ले लीजिए। इसमें लहसुन के रस की 10 बूंद डाल लीजिए और 1 चम्मच शहद मिला लीजिए। इसे रोजाना सुबह सुबह खाली पेट आपको पीना है। इससे सर्दियों में दमा के कारण सांस की तकलीफ नहीं होती और सर्दियां बहुत आराम से निकल जाती हैं। अगर किसी को दमा का दौरा पड़ रहा हो तो उसी टाइम इसे बनाकर पिलाने से तुरंत राहत मिल जाती है और मानो नई जिंदगी मिल जाती है। सर्दियां आते ही जुकाम लगना एक आम बात है। जुकाम होते ही आपको 1 गिलास हल्के गर्म पानी में 1/4 चम्मच लहसुन का रस, 1/4 चम्मच तुलसी के पत्तों का रस, 1 चुटकी काली मिर्च का पाउडर और 1 चुटकी अदरक का पाउडर मिला लेना है। इसे आपको सुबह और शाम को यानी दिन में 2 बार बनाकर पीना है। ये जुकाम का रामबाण इलाज है। इसे लेते ही आपको जुकाम में क्विक रिलीफ मिल जाएगा और आपको हैरानी होगी कि जुकाम के लिए इतना असरदार नुस्खा भी हो सकता है। तो दोस्तों, ये थे सर्दियों के लिए लहसुन के फायदे। आपके लिए ये बहुत फायदेमंद साबित होंगे। आप हेल्दी और हैप्पी रहें। इन्हीं विशेष के साथ आपसे विदा लेता हूँ। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए जिससे हमारा नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।